तो दोस्तों अगर आप भी कॉमेडी वीडियोज बनाते हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि हम एक ऐसे वेबसाइट के बारे में बात करने वाले हैं जिसके माध्यम से आप एकदम ट्रेंडिंग बैकग्राउंड म्यूजिक और ट्रेंडिंग मीम्स विदाउट कॉपीराइट एकदम बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अब वीडियो का स्टार्ट करके दिखाते हैं आप लोग को। तो सबसे पहले आपको अपना क्रोम ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च कर लेना है माई इंस्टेंट, और माई इंस्टेंट जैसे ही सर्च कीजिएगा तो आपको फर्स्ट में ही शो करेगा। आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो देख सकते हैं कि कितना सारा ट्रेंडिंग मीम्स खुल के आपके सामने आ जाएगा। तो आप जो मतलब कि मीम्स डाउनलोड करना चाहते हैं आप उस पर पहले क्लिक करके सुन लीजिए। देखिए यहाँ पे क्लिक किए, देखिए यहाँ पे। और अगर आप चाहते हैं कि इस मीम्स को हम डाउनलोड करें तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है और जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको नीचे एक आइएगा तो डाउनलोड MP3 का ऑप्शन दिखा देगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा ना तो आपका मतलब मीम्स डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होकर आपके फाइल में चल जाएगा। और आपको विदाउट कॉपीराइट, कोई कॉपीराइट का कोई टेंशन नहीं, आप यहाँ से बिल्कुल फ्री में म्यूजिक डाउनलोड करके लगा सकते हैं। तो चलिए अब बात करने वाले हैं बैकग्राउंड म्यूजिक के बारे में कि बैकग्राउंड म्यूजिक कहाँ से डाउनलोड करें। तो इसके लिए आपको सर्च कर लेना है BBC लाइब्रेरी, और जैसे ही BBC लाइब्रेरी सर्च कीजिएगा तो आपको फर्स्ट में ही शो कर देगा ऑप्शन। आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा ना तो आपको ऊपर वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो जितना ही बैकग्राउंड म्यूजिक रहेगा, ट्रेंडिंग बैकग्राउंड म्यूजिक बिल्कुल मतलब कॉपीराइट फ्री, वो आपके सामने खुल के आ जाएगा। देखिए यहाँ पे सुन लीजिएगा आपको कैसा बैकग्राउंड म्यूजिक डाउनलोड करना है। देखिए यहाँ पे बजेगा, आप सुन के मतलब अपने हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कौन सा म्यूजिक डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से बिल्कुल फ्री में एकदम सुन के आप बिल्कुल फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको डाउनलोड करके दिखाते हैं। तो जैसे मान लिया कि हमको म्यूजिक डाउनलोड करना है तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना और जैसे ही इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको इस पर क्लिक कर देना और इस पर क्लिक करने के बाद आपको कर देना एग्री, और जैसे ही आप एग्री कर दीजिएगा तो आपका देखिए यहाँ पे चल रहा है, मतलब आपका म्यूजिक डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा आप सबको वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घोप घोप।